वेलकम टू गाइस सत्य इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो पे आपका स्वागत है। हमने मीशो से ऑनलाइन परचेस किया था आयरन मशीन, जो कि आज डिलीवरी हो चुका है। अभी अनबॉक्सिंग करते हैं गाइस। तो हमें यहाँ पे 5 तरह का स्टूल मिला है, जिसमें आयरन मशीन, आयरन डोम और आयरन वायर कटर। तो गाइस मैं रिकमेंड करूँगा कि आप मीशो से परचेस करें, वो भी अपने बजट में, जहाँ पे आपको 5 स्टूल ऐसे ही प्रोडक्ट के साथ मिल जाता है। तो आप लोग मीशो से ऑर्डर करें।